तो ये आपके सामने खड़ी है ऑल न्यू बजाज 160 SS। आप देख सकते हैं न्यूली लॉन्च बाइक है। 1,71,000 रुपये के प्राइस सेगमेंट में आपको ये बाइक मिल जाती है। बहुत सारे फीचर है इसके अंदर, ट्रैक्शन कंट्रोल, 5 राइडिंग मोड्स, बहुत सारे फीचर्स हैं। ठीक है, मैं इसका आपको एग्जॉस्ट साउंड सुनाता हूँ कि एग्जॉस्ट साउंड इसका कैसा है। बहुत बेसी एग्जॉस्ट है, आप सुनना इसका एग्जॉस्ट साउंड। ये अभी है इसका एग्जॉस्ट साउंड आइडल पर। अब देते हैं इसमें थोड़ी सी रेव और आवाज़ सुन के बताना बेस कैसा लगा आपको। तो कमेंट में बताना इसका जो एग्जॉस्ट साउंड है उसका बेस आपको कैसा लगा।